जय हिंद। आज का हमारा टॉपिक नेशनल बर्थ डे यानी राष्ट्रीय पक्षी दिवस 2022 है। हर साल 5 जनवरी को नेशनल बर्थ डे मनाया जाता है। नेशनल बर्थ डे को मनाने की शुरुआत 2002 में हुई थी। अमेरिका में पक्षी के लिए काम करने वाली संस्था बॉर्न फ्री यूएसए तथा एवियल वेलफेयर संगठक ने इस कार्यक्रम की पहल की थी। तभी से प्रतिवर्ष 5 जनवरी को नेशनल बर्थ डे मनाया जाता है। इस तिथि को विशेष रूप से इसलिए चुना गया क्योंकि इस दिन वार्षिक क्रिसमस बर्थ काउंट भी होता है। देश भर में प्राकृतिक प्रेमी, पक्षी प्रेमी और पक्षी को देखने वाले लोग हर साल 5 जनवरी को नेशनल बर्थ डे यानी कि राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाते हैं। गौरतलब है कि विश्व भर में 10,000 पक्षी की प्रजातियां पाई जाती है। ऐसा माना जाता है कि इस शताब्दी के अंत तक विलुप्त होने वाली लगभग 1200 पक्षी की प्रजातियां समाप्त हो जाएंगी। अब जानते हैं कि पक्षी आखिर क्यों खतरे में। पक्षी के सक्षम खतरे, तो पक्षी के सक्षम खतरे में पहला आता है जलवायु परिवर्तन, वनों की कटाई, शहरीकरण, औद्योगिकरण, बढ़ते मोबाइल का नेटवर्क का विस्तार। यह बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया है कि हम अपने अवैध व्यापार, जलवायु परिवर्तन और बीमारियों से पक्षियों के सामने आने वाले खतरे के बारे में लोगों को जागरूकता बढ़ाएं। इसलिए पक्षी दिवस मनाया जाता है ताकि लोगों में यह जागरूकता बढ़ाई जा सके, पक्षी के प्रति प्रेम को बढ़ाया जा सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।